आखिर किस देश का लाइटर इस चॉकलेट को पिघला सकता है? नंबर 1, चीन का लाइटर। अरे ये लाइटर तो कुछ भी नहीं कर सका। नंबर 2, जापान का लाइटर। अरे इससे तो एक चींटी भी नहीं मरेगी। नंबर 3, अब आता है अपना इंडिया का लाइटर। मैं वादा करती हूँ, जो भी इस परीक्षा में पास होना चाहता है मैं उसे पास करा दूंगी। मगर मेरे प्यारे बेटे, मेरा भी एक छोटा सा काम करना होगा। इस वीडियो को एक लाइक देना, चैनल को सब्सक्राइब करना और इसे 5 सच्चे दोस्तों के साथ शेयर करना। जाते जाते कमेंट में सरस्वती माँ लिख देना। बाप रे बाप, इंडिया का लाइटर शक्तिशाली और मजबूत भी है।